स्वागत है दोस्तों आपका हमारा न्यू वीडियो में। जैसा कि आप देख सकते हैं ये न्यू मॉडल का स्विफ्ट है। ठुक के आई है गाड़ी। 2 डोर, एक फेंडर इसका बहुत ज़्यादा डैमेज हो गया है। इसको अभी हम लोग को करना है रिप्लेस, मतलब 2 डोर नया भी आएगा और फेंडर भी नया है। और बाकी इसको अभी हम लोग खोलेंगे, पूरा बाहर निकालेंगे, फिर नया डोर ये सब डालना है। ये देखिए इसका अंदर का दिखाते हैं। ये न्यू मॉडल का गाड़ी, न्यू मॉडल स्विफ्ट है। ज़्यादा स्पेस नहीं है गाड़ी में, छोटा गाड़ी है। देखिए अभी पूरा खोल दिए हैं इसको। 2 डोर भी निकल गया और फेंडर भी निकल गया है। इसका रनिंग बोर्ड भी डैमेज है गाइस, रनिंग बोर्ड भी रिप्लेस है। तो और इसका मतलब पूरा देखने के लिए दूसरे पार्ट का इंतज़ार करें दोस्तों।